दोस्तों, हमारा चैनल है देव कंप्यूटर के नाम से। हमारे इस चैनल पे आपको सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर से संबंधित बहुत सारी जानकारियाँ मिलती रहती है। इसलिए यदि आप लेटेस्ट अपडेट रहना चाहते हो तो सबसे पहले हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। आज हम आपसे बताना चाहते हैं कि एक छोटी सी प्रॉब्लम है साउंड की। बहुत बार लोगों को ऐसा हो जाता है कि कंप्यूटर में साउंड नहीं आता है, और सॉफ्टवेयर की वजह से क्या होता है कि लोगों को ये पता नहीं रहता है कि हम कैसे साउंड को चेक करें। हमारा साउंड ओके है, साउंड ड्राइवर इंस्टॉल नहीं है, या किसी और कारण से साउंड नहीं बज रहा है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें माई कंप्यूटर की प्रॉपर्टी पर हम जाएंगे, जहाँ पर हम देखेंगे कि इसका ड्राइवर अपडेट है कि नहीं है। माई कंप्यूटर की प्रॉपर्टी पे हम गए, यहाँ हम डिवाइस मैनेजर पे जाएंगे, और डिवाइस मैनेजर में हम जहाँ पे साउंड का जो ऑप्शन आता है, साउंड वीडियो एंड गेम कंट्रोलर, वहाँ पे जाके देखेंगे तो हमें यहाँ यदि ड्राइवर इंस्टॉल नहीं होगा तो यहाँ हमें येलो मार्क दिखाई देगा, या ये जो ड्राइवर दिखा रहा है रियलटेक हाई डेफिनेशन ऑडियो, ये यहाँ पर हमें नहीं दिखाई देगा। तो इसका मतलब यहाँ से हमारा ड्राइवर ओके है। इसका मतलब ड्राइवर तो इंस्टॉल है, लेकिन कोई दूसरी इसके अंदर और कोई खराबी है कहीं। अब इसको यहाँ से आप बंद कर दो। दूसरा अपना ऑप्शन है जहाँ पर राइट हैंड में अपने डेट और टाइम आता है, वहाँ पे हमें ऑडियो का एक निशान दिखाई देगा। वहाँ पे कई बार म्यूट का निशान हो जाता है, जैसे ये देखो, ये हमें म्यूट का निशान इनटू का दिखाई दे रहा है। इसका मतलब हमारा साउंड नहीं बजेगा। इसका मतलब ये हमारा निशान यहाँ से ओके आ रहा है, फिर भी हमारा साउंड नहीं बजता है। तो यहाँ से सबसे पहले तो हम इसको वापस ओके कर देते हैं। यहाँ से हमारा साउंड ओके है, ये ओके देखो। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से कंट्रोल पैनल में जाएंगे। कंट्रोल पैनल के अंदर हमारा क्या होता है, यहाँ से कैटेगरी को अपने क्या करते हैं, लार्ज आइकन कर लेते हैं। यहाँ पर हमें एक साउंड का अलग से हमें सिस्टम दिखाई देगा। ये देखो, यहाँ ये साउंड, इस पर हमने क्लिक किया। यहाँ पे हमें देखो रियलटेक ऑडियो साउंड दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये हाई डेफिनेशन, रियलटेक का जो हाई डेफिनेशन का ऑडियो है वो यहाँ पे ड्राइवर इंस्टॉल। इसके अंदर और भी कई जगह चीज़ें दी हुई रहती है, ये सब हम चेक कर लेते हैं। इस प्रकार हम यहाँ से सब कुछ चेक करके हमें पता चल जाता है कि हमारे साउंड में कहाँ पर गड़बड़ी है। ड्राइवर नहीं है तो आप सीडी से या नेट से मॉडल देखकर हम ड्राइवर ले सकते हैं। ड्राइवर के अलावा यदि यहाँ से म्यूट हो गया है तो यहाँ से म्यूट को ओके करके आप ड्राइवर साउंड चला सकते हो। इसके अलावा भी यदि हमारा साउंड नहीं चल रहा है, कई बार ये भी हो जाता है कि हमारा जो साउंड है वो गलत ड्राइवर हमारा इंस्टॉल हो जाता है। उसकी वजह से ड्राइवर तो हमें दिखाता है लेकिन साउंड नहीं चलता है। उसके लिए साउंड को यहाँ से अनइंस्टॉल करके अपने पीसी को रीस्टार्ट करके उसका प्रॉपर ड्राइवर आप डाल सकते हो। तो हमने आपको ये जानकारी दी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और आगे भी हमारे सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर संबंधी कोई जानकारी हो तो हम आपको सबसे पहले आपके पास से हमारी जो जानकारी है वो आपको